एक बार एक बिल्ली जिसका नाम टॉमी था अपने मालिक के साथ घर में खेल रही थी। अचानक उसने पालतू चूहे का खिलौना देखा और उसकी आंखें चमक उठीं। टॉमी ने उसे जोर से पकड़ने की कोशिश की, लेकिन खिलौना फिसलकर एक बड़े बक्से के नीचे चला गया। टॉमी ने उस बक्से को धकेलने की कोशिश की, लेकिन खुद ही उसके अंदर गिर गई। जब मालिक ने उसे देखा तो उसने जोर से हंसते हुए कहा, क्या तुम्हें चूहा पकड़ने की ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी? टॉमी शर्माती हुई बाहर आई और अपनी मूर्खता पर नाक सिकोड़ी। सब हंस पड़े।